एक जंगल में मोती खरगोश और काली मैना की गहरी दोस्ती थी। मोती हमेशा तेज भागता, जबकि मैना ऊंची उड़ान भरती। एक दिन शिकारी जंगल में आया। मोती को पकड़ने के लिए उसने जाल बिछाया। मोती फंस गया और डर से कांपने लगा। तभी मैना ने हिम्मत दिखाई। उसने शिकारी के सिर पर चोंच मारनी शुरू कर दी। शिकारी घबरा गया और जाल छोड़कर भाग गया। मोती आजाद हो गया। मोती ने मैना को गले लगाते हुए कहा, सच्ची दोस्ती रंग नहीं देखती, बस दिल से निभाई जाती है। अगर आपको यह कहानी अच्छी लगी तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।